ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੋਗੇ ਡਾਕਟਰ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕਪੂਰ ਜੀ ਦੁਆਰਾ ਲਿਖੀ ਕਿਤਾਬ ਬੁਨਿਆਦਾਂ ਵਰਤੋਂ ਵਿਹਾਰ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਾਂ ਭੈੜੇ ਵਿਹਾਰ ਨਾਲ ਵੀ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਵੇਗੀ, ਪਰ ਚੰਗੇ ਵਿਹਾਰ ਨਾਲ ਇਹ ਸੌਖੀ, ਸੁਖਾਮੀ ਅਤੇ ਚੰਗੇਰੀ ਗੁਜ਼ਰੇਗੀ। ਪਹਿਲੇ ਸਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਭੈੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਵੀ ਅਸੂਲ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਹੁਣ ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਬੇਅਸੂਲੇ ਹੋ ਗਏ ਹਨ। ਅਜੋਕੇ ਯੁੱਗ ਦੇ ਬੱਚੇ ਚੰਗਾ ਵਿਹਾਰ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਵਿਹਾਰ ਕਰਦਾ ਦਿਸਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਭਾਸ਼ਣ ਅਤੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਜਿਤਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਦਿਓ, ਪਰ ਉਹ ਕਰਨਗੇ ਉਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਪੇ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਚੰਗੇ ਵਿਹਾਰ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਚੰਗੇ ਵਿਹਾਰ ਨਾਲ ਚੰਗੇ ਅਵਸਰ ਉਪਜਦੇ ਹਨ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵਿਹਾਰ ਚੰਗਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਦੀਆਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਜਾਣਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਉਂਝ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਹੈ, ਪਰ ਜੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਤੀਤ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਇਹ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਅਤੇ ਉੱਚੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਭੈੜਾ ਵਿਹਾਰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਬੰਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹਾਦਰ ਹੋਣ ਦਾ ਉਪਰਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਦੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ। ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਹਿਮਤ ਹੋਣ ਵੇਲੇ ਕਈ ਉਸ ਨਾਲ ਬੜੇ ਗੁਸਥਾਕ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਅਜਿਹਾ ਵਿਹਾਰ ਮਾਨਸਿਕ ਗਰੀਬੀ ਦਾ ਲੱਛਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕਈ ਬੇਨਾਮ ਚਿੱਠੀਆਂ ਹੀ ਲਿਖਣ ਦੇ ਮਾਹਿਰ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਬੇਨਾਮ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦਾ ਉਦੇਸ਼ ਕੇਵਲ ਅਤੇ ਕੇਵਲ ਅਪਮਾਨ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਜ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਵਿਹਾਰ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਸਿਖਾਉਂਦਾ, ਉਹ ਸਮਾਜ ਗਰੀਬ ਅਤੇ ਪਛੜਿਆ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਅਜਿਹੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹੀ ਮੌਕੇ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੇ ਵਿਹਾਰ ਵਾਲੇ ਸਮਾਜਾਂ ਨੇ ਨੀਵੇਂ ਸਮਝ ਕੇ ਤਿਆਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਗਰੀਬ, ਅਨਪੜ੍ਹ ਅਤੇ ਪਛੜੇ ਵਿਅਕਤੀ ਕੋਲ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾਲ ਸੰਕਲਪ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਰਤਨ ਦੀ ਸੋਝੀ ਅਤੇ ਹਿੰਮਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਉਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਬਾਕੀ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਜਾਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿ ਚੰਗੇ ਵਿਹਾਰ ਦੇ ਕੀ ਲਾਭ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਚੰਗੇ ਵਿਹਾਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਅਜੋਕੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਸੰਭਵ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਚੰਗਾ ਵਿਹਾਰ ਇਸ ਲਈ ਲੋੜੀਂਦਾ ਅਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਕੋਈ ਸਮਾਜਿਕ ਅਤੇ ਆਰਥਿਕ ਪੱਖੋਂ ਵੀ ਸਫਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਤੋਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਜੰਗਲ ਤਿਆਗਿਆ, ਉਸੇ ਦਿਨ ਸਮਾਜਿਕ ਜੀਵਨ ਦਾ ਆਰੰਭ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਮਨੁੱਖ ਪਰਿਵਾਰ, ਕਬੀਲੇ ਅਤੇ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਉਸਾਰਨ ਦੇ ਰਾਹ ਪਿਆ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜੀਵਨ ਦੇ ਹਰ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਵਰਤੋਂ ਵਿਹਾਰ ਦੇ ਨੇਮ ਸਥਾਪਿਤ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਵਿਕਾਸ ਕਰਦਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਸੁਨੇਹਾਂ ਜਾਂ ਵਸਤਾਂ ਦਾ ਵਟਾਂਦਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਵਰਤੋਂ ਵਿਹਾਰ ਦੇ ਸੁਖਾਲੇ ਨਿਯਮਾਂ ਕਾਰਨ ਵਟਾਂਦਰੇ ਦੇ ਸੁਖਾਵੇਂ ਹੋਣ ਨਾਲ ਵਿਕਾਸ ਵਾਪਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਵਿਰੋਧ ਅਤੇ ਵਖਰੇਵੇਂ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਜਾਂ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ, ਸਗੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਨਵੀਆਂ ਸੰਭਾਵਨਾਵਾਂ ਅਤੇ ਸਾਂਝਾਂ ਉਪਜਦੀਆਂ ਹਨ। ਵਰਤੋਂ ਵਿਹਾਰ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਦੂਜੇ ਦਾ ਮਹੱਤਵ ਪਛਾਣ ਕੇ ਆਪਣਾ ਅਤੇ ਉਸਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖ ਕੇ ਸਾਂਝੀ ਭਲਾਈ ਦੇ ਉਦੇਸ਼ ਨਾਲ ਵਰਤਾਓ ਕਰਨਾ। ਸੰਖੇਪ ਵਿੱਚ ਚੰਗੇ ਵਿਹਾਰ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਸਰਬ ਪ੍ਰਵਾਨਿਤ ਅਤੇ ਸੁਖਾਵਾਂ ਵਿਹਾਰ। ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅਨੁਭਵ ਨਾਲ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਹੋਰਾਂ ਨਾਲ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰਨ ਅਤੇ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਨਾਲ ਜੀਵਨ ਵਧੇਰੇ ਉਪਯੋਗੀ, ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਅਤੇ ਮਾਣਨਯੋਗ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਤਜਰਬੇ ਨਾਲ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸੁਖਾਵੇਂ, ਸਾਵੇਂ ਅਤੇ ਉਸਾਰੂ ਮੁਕਾਬਲੇ ਨਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵਿਕਾਸ ਵਾਪਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਹਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲਾਭ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਵਰਤੋਂ ਵਿਹਾਰ ਦੀ ਮੁੱਢਲੀ ਜਾਂਚ ਅਸੀਂ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਮਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇਣਾ ਅਤੇ ਲੈਣਾ ਸਿਖਾਉਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਪਿਤਾ ਚੰਗੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਅਤੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਰਾਹੀਂ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਕੇ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨਾ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਸਹਿਯੋਗ ਅਤੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਦੋ ਬੁਨਿਆਦੀ ਆਧਾਰ ਹਨ। ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇਣਾ ਹੈ ਜਾਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸਹਿਯੋਗ ਦੌਰਾਨ ਸਹਿਯੋਗ ਵਾਲੇ ਅਤੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦੌਰਾਨ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵਾਲੇ ਨਿਯਮ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਜੇ ਨਿਯਮਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਵਿਹਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਸਮੁੱਚਾ ਸਮਾਜ ਲਾਭ ਉਠਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਚੰਗਾ ਵਿਹਾਰ ਹਰੇਕ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਚੰਗੀ ਸੱਭਿਅਤਾ, ਉਸਾਰੂ ਸਮਾਜ ਅਤੇ ਉਦਾਰ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਦਾ ਸਬੂਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਹਕੂਮਤ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨਾ ਸੱਭਿਅਤਾ ਦੀ ਉਸਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਹੀ ਰੱਖਿਆ। ਚੰਗਾ ਵਰਤੋਂ ਵਿਹਾਰ ਉਹਨਾਂ ਸਮਾਜਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੰਮਾ ਅਰਸਾ ਆਪ ਰਾਜ ਕਰਨ ਅਤੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਮਾਣਨ ਦਾ ਅਵਸਰ ਮਿਲਿਆ ਹੋਵੇ। ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਕਈ ਸਦੀਆਂ ਗੁਲਾਮੀ ਹੰਢਾਉਣੀ ਪਈ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਆਪ ਰਾਜ ਕਰਨ ਦਾ ਅਵਸਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਅਤੇ ਹਾਕਮਾਂ ਦਾ ਵਰਤੋਂ ਵਿਹਾਰ ਅਸੀਂ ਅਪਣਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਲੰਮਾ ਅਰਸਾ ਕਿਸੇ ਚੰਗੀ ਜੀਵਨ ਜਾਂਚ ਤੋਂ ਵਿਰਵੇ ਰਹਿਣ ਕਾਰਨ ਸਾਡੀ ਜੀਵਨ ਪੱਧਰ ਨੀਵੀਂ ਹੀ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਵਰਤੋਂ ਵਿਹਾਰ ਦੀ ਅਣਦੇਖੀ ਹੋਣ ਕਾਰਨ
आर्थिक मंदहाली का दौर ही रहा है। कुछ खेतरां विच असीं अपने धार्मिक स्थानां वाला वरतों विहार अपना के कम भावें चलाउंदे रहे हाँ, पर अपनी कोई निवेकली अते माण करन योग पछाण असीं उसार नहीं सके। अजोके संसार विच असीं किसे प्रांत जां देश दे वासी नहीं, असीं हुण समुचे संसार दे नागरिक हाँ। असीं मुकाबले वाले संसार विच रह रहे हाँ, जिथे ओलंपिक्स वांग साडा ते हरेक देश दा सारी दुनिया नाल मुकाबला है ते सारी दुनिया यह मुकाबला वेख रही है। अजोके संसार दा मुख वर्तावा व्यापार है। व्यापारक लाभ कुशलता ते चंगे वरतों विहार दे घेरे विच रह के ही संभव हुंदा है। हुण हर चीज़ दा मुल पाउण तों पहलां उह निरखी परखी जांदी है। हुण व्यापार विच सब तों वधिया वस्त ही टिकेगी। वधिया समान वेचण वालियां दा विहार भी चंगा होना लाजमी है। व्यापार वास्तव विच व्यापारियां ते गाहकां विचकार खेडी जाण वाली खेड हुंदी है। यह खिडारियां वांग ही खेडी जानी चाहीदी है। हुण सारियां दुकानां ते लगभग इको जिहियां चीज़ां मिलदियां हन, सो सफल व्यापार दी पहली लोड़ व्यापारी दा चंगा विहार हुंदी है। एक बाज़ार विच दो भरावां दियां इको जिहे समान वालियां दो दुकानां सन। एक खूब चलदी सी, दूजी नहीं सी चलदी। जिस भरा की दुकान चलती सी, वह एक दिन दूजे भरा की दुकान ते उस दी दुकान दे ना चलन दा कारण जानन लई बैठ गया। इतने विच एक गाहक ने आके 5 किलो चीनी मंगी, पर असफल दुकानदार भरा एक वड्डे लिफाफे विच लगभग 7 किलो चीनी पा के तोलन लग पिया अते वाधू चीनी कढ़न लग पिया। जदों उसने लिफाफे विचों कई बार चीनी कढ़ी तां गाहक बोल पिया, हुण बस भी कर, तू तो कढ़ी ही जा रहा है। सफल दुकानदार भरा ने कहा, तू यही गलती करता है। जे गाहक ने 5 किलो चीनी मंगी है तो लिफाफे विच 4-4.5 किलो पा के तोल, अते जो 5 किलो पूरी करन वास्ते तू लिफाफे विच होर चीनी पावेगा तो गाहक नूं लगेगा कि उसनूं वध चीनी मिल रही है। जे तू भरे हुए लिफाफे विचों चीनी कढ़ेगा तो गाहक नूं लगेगा कि उसकी चीनी नूं घटा रहा है। गाहक कोल चीनी तां दोवें ढंगां नाल 5 किलो ही जाएगी, पर उसकी तसली दो वक्रे ढंगां कारण वक्री होगी। गाहक नाल उवें विहार करना जिवें उसनूं चंगा लगे। सफल व्यापार का यह नियम है कि गाहक चीज़ खरीदे ना खरीदे, दुकानदार का चंगा विहार गाहक का अधिकार हुंदा है। गाहक जो कुछ खरीदना आता है, उसने वह कुछ ही नहीं खरीदना हुंदा, उसने उस व्यापारी का पक्का गाहक भी बनना हुंदा है। गाहक आवेगा तो पिछे पिछे मुनाफा भी आवेगा। संतुष्ट गाहक 10 व्यक्तियों नूं अपना अनुभव दसदा है, जदों कि असंतुष्ट गाहक 30 व्यक्तियों नाल अपना कौड़ा अनुभव साझा करता है। घट तोलन वाले, मिलावट करन वाले अते बेईमानी करन वाले गाहकां दी असंतुष्टता कारण वड्डे व्यापारी नहीं बनते। वड्डियां कंपनियां अपने चंगे माल ते चंगे विहार कारण वड्डियां बनदियां हन। भैड़ा विहार किसी भी पक्षों किसी की पसंद नहीं बनता। चंगे लिबास का प्रभाव पैंदा है, नीवी आवाज़ की ताकत हुंदी है। मनुख का विहार केवल लाभ हानि नाल ही संबंधित नहीं हुंदा। चंगा लिबास, सोहनी लिखाई, चंगी सेहत सब थावां ते आप मुहारे सत्कार प्राप्त करती है। चंगा विहार बंद बूहे खोलदा, नवे रिश्ते सिरजदा ते कामयाबी का वातावरण उसारदा है। चंगा दुकानदार उह हुंदा है जिथों गाहक एक चीज़ खरीदन जावे अते उस मगरों हर चीज़ उत्थों खरीदन लग पवे। चंगा स्कूल उह हुंदा है जिथे पिता आप पढ़िया होवे अते अपने बच्चों नूं भी माण नाल उसे स्कूल विच दाखल करवाए। चंगे वरतों विहार अते असूल वाला अदारा कंपनी जां व्यक्ति डूंघे संकट विच होण दे बावजूद हरमन प्यारा बनिया रहिंदा है अते अपने चंगे विहार की ताकत नाल मुड़ ली उत्ते आ जांदा है। दूजे विश्व युद्ध दौरान भारत की एक प्रसिद्ध कंपनी जर्मनी तो आजाद किए जनरेटर वेचती सी, पर सप्लाई घटती घटती आखिर बंद ही हो गई सी। होर कंपनियां सप्लाई दे घटन दौरान जनरेटर दुगनी तिगनी कीमत ते वेचन लग पईआं सन, पर इस प्रसिद्ध कंपनी दे मालकां ने पहले वाली सही कीमत ते ही जनरेटर वेचने जारी रखे। सप्लाई बंद होण करके यह कंपनी कंगाल हो गई, पर युद्ध उपरंत जदों जनरेटरां दी सप्लाई बहाल हुई तां दुगनी तिगनी कीमत ते
वेचण वालियां कंपनियां बंद हो गई, परंतु चंगे विहार कारण इस कंपनी का व्यापार इस हद तक बढ़ गया कि पहला इसने जर्मन भाईवाली नाल जनरेटर बनाए थे, फिर यह कंपनी अपने जनरेटर बनाने लग पी। हुण इस दे जनरेटर 60 देशों विच पहली पसंद हैं। बहुत महंगीआं कारां ते समान वेचण वालियां कंपनियां अपने शोरूमां दी दिख ते वातावरण अजिहा बनाउंदियां हन कि सधारण वसीलियां वाला गाहक आ के कंपनी दा समां खराब ना करे अते आप निराशा दा शिकार ना होवे। पर फिर भी जिहड़े सधारण गाहक शोरूमां विच आ जांदे हन उन्हां नाल कंपनी दी चंगी मर्यादा अनुसार इन्हां नूं भविख दे गाहक मन के बड़े सलीके वाला विहार किया जाता है। रिश्तेदारां नाल बिगड़ी होण दे बावजूद जिंदगी गुजारी जा सकती है, पर गवांढी नाल बिगाड़ के जिंदगी सौखी नहीं होवेगी। चंगे वरतों विहार वाला व्यक्ति किसी नाल लड़दा नहीं, किसी नूं अपने नाल लड़न नहीं दिंदा। किसी दे चंगे विहार की परख उदों हुंदी है जदों कोई सब दे सामने उसका अपमान कर रहा होवे। सारयां दे सामने गालां खाण वाले पर सलीके वाले एक व्यक्ति ने गालां कढ़न वाले नूं कहा, माफ़ करना, तुहाडी तबीयत ठीक नहीं लगती, गलबात लई जदों तुसीं बुलाओगे मैं फिर आ जावांगा। पर जदों उसनूं होर गालां सुननियां पईआं तां उसने कहा, माफ़ करना, मैं जाणा है मेरे कोल तुहाडीआं गालां दा जवाब देण दा समां नहीं है। अते इह कह के उह उत्थों सहज भाव नाल चलिया गया। उसने भैड़े विहार नाल जवाब देना ठीक नहीं सी समझिया। जे किसी का लिबास चंगा होवे, दिख रोबदार होवे, शकल सूरत भी चंगी होवे अते उह पढ़िया लिखिया भी प्रतीत होवे तां अजिहे व्यक्ति का भैड़ा विहार दुगुणा भैड़ा लगता है। भैड़ा विहार इस लई भैड़ा कहा जाता है क्योंकि इस नाल दोवें धिरां परेशान हुंदियां हन। अक्सर अपमानित व्यक्ति नूं जदों भी मौका मिलता है उह अपमान करन वाले दे राह दा रोड़ा नहीं पत्थर बनता है। अध्यापक जां डाक्टर दा भैड़ा विहार समाज सहन नहीं करता। कई व्यक्ति होरां दी झट बेइज्जती कर दिंदे हन। कई बड़े योग अते कुशल व्यक्ति गालां कढ़न दी आदत अते भैड़े विहार कारण पिछे रह जांदे हन अते उन्हां तों छोटे अते घट योग्यता वाले अपने चंगे विहार कारण अगे लंघ जांदे हन। मुश्किलां हर किसी की जिंदगी विच आउंदियां हन, पर अनेकां अपने भैड़े विहार कारण इन्हां नूं संकट बना लैंदियां हन। जदों कोई व्यक्ति मुअत्तल हुंदा है तां उह जांच कमेटी दे सामने जे गुस्ताखी भरे ढंग नाल पेश आवे तां उस लई अक्सर सख्त सज़ा तजवीज़ कीती जांदी है। पर जे मुअत्तल व्यक्ति कमेटी सामने सलीके अते सत्कार नाल पेश आवे तां कमेटी अजिहे व्यक्ति नूं कोई सज़ा देण विच झिझकदी है। एक तलाक दे मुकदमे विच एक पत्नी अदालत विच जज वकील अते अपने पति नूं जो कुछ भैड़ा अते गंदा कहा जा सकदा सी कह के गुस्से विच अदालत विचों बाहर निकल गई। उस समय पति ने जज नूं मुखातब हो के केवल इतना कहा, जज साहब की तुसीं अजिही इस्त्री दा पति बनना पसंद करोंगे? जिन्हां दा गुजारा मुश्किल नाल हुंदा होवे उह अपनी जां किसे होर दी इज्जत दी परवाह नहीं करदे। हर वेले शिकायतां लाउण वाली पत्नी अते हर ढंग नाल पत्नी नूं निंदण वाला पति चंगे मापे नहीं बणदे। घर भोजन अते आराम लई हुंदा है, विरोध अते संग्राम लई नहीं। बच्चे जिस शरीरक अते मानसिक अवस्था नाल स्कूल जांदे हन उस अनुसार ही उह जिम्मेवार जां लापरवाह, लायक जां नलायक बणदे हन। बच्चों दे सवेरे स्कूल जाण समें जे आलसी पिता सुत्ता रहे तां अजिहे बच्चे पिता दा कहा नहीं मनणगे। बच्चों दे स्कूल जाण समें सुत्ता होया पिता बड़ा भैड़ा अते लापरवाह लगता है। स्कूल दा मुख काम तां सिक्ख्या देना हुंदा है, पर जिहड़ा स्कूल केवल सिक्ख्या ही दिंदा है अते सुखावां अते चंगा वरतों विहार नहीं सिखाउंदा उह चंगा स्कूल नहीं कहा जा सकता। भैड़े अध्यापक आपस विच वी विद्यार्थियों सामने लड़दे हन अते विद्यार्थियों नूं अपनी लड़ाई दे भाईवाल बना के उन्हां नूं पढ़ाई तों बेमुख अते स्कूल कॉलेज नूं बदनाम करदे हन। हर व्यक्ति अपने घर विच मेजबान अते होरां दे घर विच मेहमान हुंदा है। कुछ मेहमान आ जांदे हन, बहुते बुलाए जाते हैं। मेहमान होने की सूरत में मेजबान के घर का नितनेम मनना चाहिए है। स्कूल, हस्पताल, फौज आदि वरतों विहार के नियम होंदे भी सख्त हैं अते लागू भी सख्ती नाल किते जाते हैं। जे तुहानू किसी समागम ते सत्कार अते स्नेह नाल बुलाया
गया होवे तां उह समागम विच प्रसन्न हो के सरगर्म होण अते उस नूं सफल बनाउण दी जिम्मेवारी तुहाडी भी हुंदी है। किसी समागम विच कुछ अणसुखावां वापरन दीआं रिश्तेदारां नाल बार बार गल्लां करनियां चंगा विहार नहीं मन्निया जांदा। किसी समागम विच अपने स्कूल कॉलेज जां अदारे नूं भंडणा अते अपने देश नूं निंदना भैड़ा विहार हुंदा है। किसी भी थां जे तुहाडी ठहर लोड़ नालों लंबी हो जाएगी तां उत्थे तुहाडे प्रति लापरवाही दा उपजणा सुभाविक होवेगा। प्रीती भोज समय वरतों विहार विच उचेच भी हुंदा है अते खुल भी हुंदी है। इस राही किसी नूं अपने घर बुलाउण अते किसी वल्लों अपने घर बुलाए जाण दी प्रसन्नता माणी जांदी है। ध्यान रखो, जे मेहमानां नूं दुपहर दे खाने ते बुलाओगे तां उहनां नूं जाण दी काल होवेगी। किसी प्रीती भोज समय खलो के भोजन खाण समय लोड़ पैण ते अपनी मनपसंद चीज़ दूजी तीजी वार भी लई जा सकती है, पर अपनी प्लेट विच मुढ़ विच ही तसले जितना समान पा लेना चंगा विहार नहीं होवेगा, क्योंकि यह बदतमीजी दी ही निशानी हुंदी है। अजिहे मौक्यां ते किसी नाल बहसना कुचज्जा विहार हुंदा है। समाजिक समागमां विच महत्वपूर्ण मेहमान बहुता बैठते नहीं अते बैठे रहने वाले मेहमान महत्वपूर्ण नहीं हुंदे। समागम कोई होवे रौनक इस्त्रियां नाल ही लगती है। समागमां ते इस्त्रियां नूं जान देना अते लै जाना चंगा फैसला ही साबित हुंदा है। इस्त्री पुरश विचकार बराबरी दा संकल्प बड़ा चंगा है, पर बराबरी किधरे लागू नहीं हुंदी। जे पति अते पत्नी दोहां दीआं योगतावां अते किते वक्खरे हन तां बराबरी दी जिद नहीं करनी चाहीदी। सही नीति परस्पर सतकार दी हुंदी है अते इक दूजे दे काम नूं घट महत्वपूर्ण समझण नाल समस्यावां उपजणगीआं। याद रखना चाहीदा है कि हर किसी लई अपने काम जां रुजगार दा महत्व हुंदा है। सो किसी दे काम नूं छुट्टियाउणा चंगे व्यक्ति दा लक्षण नहीं हुंदा। वरतों विहार दे अनेकां खेतर हन, पर सब तों वधेरे ध्यान देण योग अते ध्यान खिच्चण वाला खेतर इस्त्री पुरश दा परस्पर रिश्ता हुंदा है। जदों विआह हो जांदा है तां सिधांत प्रयोग बन जांदा है अते कल्पना यथार्थ बन जांदी है। एक दूजे प्रति अणगहली कारण जदों पति पत्नी विचकार गल माफियां मंगण ते आ जावे तां रिश्ते दी मर्यादा खिच अते आपसी निघ मुक जांदा है। पुरश दा उह विहार चंगा हुंदा है जिहड़ा इस्त्री नूं भी पसंद आवे। इस्त्री दा उह विहार पसंद कीता जांदा है जिहड़ा पुरश दे मन विच इस्त्री प्रति स्नेह अते सतकार जगावे। द्रौपदी दे नारी तत्व दा अपमान होण कारण ही भारत विच महाभारत पूजन योग ग्रंथ नहीं बनिया। जिथे नारी दा अपमान हुंदा है उत्थे जीवन दीआं तसल्लियां अते खुशियां नहीं हुंदियां। जिथे पुरश दा सत्कार नहीं हुंदा उत्थे वसीलियां दी अमीरी अते खुशहाली नहीं हुंदी। जीवन विचों गुजरदिआं भांत भांत दे अनुभव हंडाउंदिआं बड़ी देर मगरों पता लगदा है कि जिंदगी जीवनी सौखी नहीं है। ਜਿਹੜੇ ਸੌਖੀ ਸਮਝ ਕੇ ਵਰਤੋਂ ਵਿਹਾਰ ਪ੍ਰਤੀ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਨਾਲ ਜਿਉਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਦੇ ਹਨ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਹੋਰ ਔਖੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਸਵੇਰੇ ਸੂਰਜ ਚੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਗਣ ਵਾਲੇ ਯਥਾਰਥ ਅਤੇ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਬਾਕੀ ਸਭ ਆਲਸੀਆਂ ਵਾਂਗ ਵਿਹਾਰ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵਰਤੋਂ ਵਿਹਾਰ ਚੰਗਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਰਸਤੇ ਦੀ ਰੁਕਾਵਟ ਨਹੀਂ ਬਣੇਗਾ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਤਕੜਿਆਂ ਨਾਲ ਤਕੜੇ ਹੋ ਕੇ ਅਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰਾਂ ਨਾਲ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਕੇ ਵਰਤਣ ਨਾਲ ਰਸਤੇ ਬਣਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਸ਼ਕਤੀ ਵੱਧਦੀ ਹੈ। ਭੈੜੇ ਕਾਰਜਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਨਾ ਕਹਿਣ ਦੀ ਜਾਂਚ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਨਾ ਕਹਿਣੀ ਰਾਮ ਵਾਂਗ ਹੈ, ਰਾਵਣ ਵਾਂਗ ਨਹੀਂ। ਚੰਗਾ ਜੀਵਨ ਗੁਜ਼ਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਚੰਗਾ ਜੀਵਨ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਧਰਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਚੰਗੇ ਵਿਹਾਰ ਵਾਲੇ ਵਿਅਕਤੀ ਘੱਟ ਬਿਮਾਰ ਪੈਂਦੇ ਹਨ, ਘੱਟ ਛੁੱਟੀਆਂ ਲੈਂਦੇ ਹਨ, ਤਣਾਅ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਅਰਥਪੂਰਨ ਅਤੇ ਮੁੱਲਵਾਨ ਹੋਣ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਸੇ ਲਈ ਸਮੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ, ਉਹ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਸੁਲਝਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਉਹ ਅੱਗ ਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਅੱਗ ਬੁਝਾਉਣ ਵਾਲੇ ਬਣਦੇ ਹਨ। ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ। ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਨ ਸ਼ੁਭ ਰਹੇ।